Hello everyone, welcome to Kickstart installation पार्ट 3। और इसके अंदर हम एक दफ़ा जो हमने यहाँ वीडियो छोड़ी थी उसके बाद अब हम इसमें करते हैं एक दफ़ा चेक। सर्वर और हमारे और अब हम फाइल को चेक करते हैं थोड़ा दोबारा से कि vim/ICL7 kl.clp। इसके अंदर जो हमारी मेजर चेंजेस हैं वो ये हैं कि NFS सर्वर जब इंस्टॉल करेंगे तो इस तरह लिखना होगा हमें, ठीक है। सर्वर का IP वो डायरेक्टरी, ठीक है। ग्राफिकल इंस्टॉल, ठीक है। उसको सेव करके बाहर आ जाएंगे। उसके बाद NFS की डायरेक्टरी को एक दफ़ा चेक कर लें, apc/exports, और इस तरह लिखना होगा आपको। डायरेक्ट रीड ओनली, नो रूट डिस्पैच, रूट प्रिविलेजेस के बगैर, और इसको भी सेव करके बाहर आ जाएंगे। उसके बाद आप DHCP की सर्विस अब हम एक काम ये करेंगे कि हमें DHCP की सर्विस हमारी सिस्टम CTL स्टेटस DHCBT बिल्कुल चल रही है हमारी, नहीं चल रही हो तो यहाँ स्टेटस की जगह स्टार्ट लिख दीजिएगा और DHCBT। उसके बाद NFS, NFS की सर्विस स्टार्ट है, एक्सपोर्ट हुई फाइल है। ये दो चीज़ें कर लेंगे, एक विंडो हम और खोल लेंगे ताकि एक टर्मिनल, ताकि तब हम DHCP सर्वर इन सर्वर्स को IP दे तो वो हमारे सामने आ जाए। DHCPD फाइल अभी खाली है। जैसी क्लाइंट जो है वो इसको एक्सेस करेंगे, यहाँ पे उनको IPs असाइन होना चाहिए, वो यहाँ स्टोर होती है। हम जब तक ये काम ये करते हैं कि क्योंकि हम इसको वर्चुअल वेयर के थ्रू कर रहे हैं, तो हमने क्या किया है कि थोड़ी बहुत सेटिंग को लैन कार्ड की थोड़ी चेंज की है हमने। यहाँ पे कस्टम में भी VMnet2 का इस्तेमाल किया और यही हम सारे और मशीनों पे भी करेंगे। इसकी मैंने सेटिंग यहाँ पे जाकर एडिट में जाकर वर्चुअल नेटवर्क पे जाकर एक बार चेंज सेटिंग दोबारा करना पड़ेगी ताकि ये एडमिनिस्ट्रेटर इसको खोल लें, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने mnet को ऐड करवा दिया था और उसके बाद यहाँ पे इस तरह करके मैंने सेटिंग कर दी थी। इसको ओके कर देंगे और जब भी हम मशीन को बनाएंगे, अब एक मशीन बनाते हैं जल्दी से। क्रिएट, नेक्स्ट, सर्वर 1, नेक्स्ट, चेंज हार्डवेयर, जैसे आपका ISO इमेज ले आएंगे, जैसे हमें बूट कराना है, और लैंड कार्ड को चेंज कर देंगे कस्टम पे लाके VMnet2 जैसे मैंने सेटिंग की है, इसको यहाँ पे कर देंगे और इसको फिनिश कर देंगे। इधर तीसरी मशीन भी बना लेंगे, दूसरी और तीसरी। सर्वर 1 बन गया, सर्वर 2 इसको चाहे तो क्लोन भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें करने से
यहाँ पे भी कस्टम करेंगे और यहाँ पे 2 कर लेंगे और इसको क्लोज कर देंगे और इसको फिनिश कर देंगे। इसका सर्वर 3 बना। अब हम सर्वर 1 को बूट कराएंगे। इनको थोड़ी सी रैम्स थोड़ा सा कम कर देते हैं और इसको जैसे ही बूट कराएंगे पावर का बटन दबाऊंगा मैं और यहाँ पे टॉप पे चले जाएंगे, एस्केप प्रेस करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे LinuxKS =NFS: RHEL7 KS.CFG और जनाब इस पे हम कर देंगे इंटर। थोड़ी देर में ये स्क्रीन आगे चलेगी जब तक हमारे सर्वर 1 पे DHCP के थ्रू एक IP इसको गेट हो जाएगी। थोड़ा सा वेट करना होगा। और यहाँ पे भी इसने IP गेट ही करिए। जैसे IP गेट करेगा इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी। देखते हैं IP मिली, अभी नहीं मिली सर्वर को IP। और ये आगे बढ़ गया इंस्टॉलेशन और इसमें हमें देखिएगा बगैर किसी टच किए हुए इसे सर्वर 2 को स्टार्ट कर देते हैं। पहले सर्वर 1 को देख लेते हैं और ये बगैर टच किए हुए और यहाँ पे सर्वर 2 को स्टार्ट कर लेते हैं। उसकी रैम थोड़ी सी कम कर देते हैं। एस्केप प्रेस करेंगे। CFG एंटर प्रेस कर देंगे। सॉरी फॉर दैट। सर्वर 1 हमारा इंस्टॉलेशन की तरफ बढ़ रहा है। सर्वर 2 अभी रिक्वेस्ट भेज रहा है।
एक तो 27 मिली है और दूसरा सर्वर अभी गेट करेगा। जैसे ये गेट करेगा तो इसको 28 दे देगा, ये जो भी उसको DHCP सर्वर IP देना चाहिए। सर्वर 1 अब इंस्टॉलेशन सॉफ्टवेयर पे आ चुका है। सर्वर 2 इंतज़ार कर रहा है। इसी तरह सर्वर 3 को भी जब तक सेट कर लेते हैं और इसकी थोड़ी सी रैम कम कर देते हैं ताकि इसको भी बूट करा लेते हैं। अगर हम यहाँ पे भी जाएंगे, एस्केप प्रेस करेंगे, CBT देखते हैं सर्वर 2 कहाँ तक पहुँचा। सर्वर 2 आके ये असल में हो जाता है थोड़ा सा प्रॉब्लम, फिर NFS की सर्विस को दोबारा से रन कर लेते हैं जल्दी से। ये इसकी वजह से हो रहा है, क्या कहते हैं, वर्चुअल मशीन की वजह से थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है। और ये सर्वर 3 लेके चल गया। ये वर्चुअल मशीन में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आता है, वैसे ये प्रॉब्लम इतना आएगा कि इसको दोबारा से रिस्टार्ट कर देते हैं और वही सारी चीज़ें दोबारा से लिख देंगे। अब देखिए सर्वर 3 हमारा जो कि हमने सेट किया था, अगर टच किए हुए स्क्रीन के मारेंगे और ये IP अगर देखते तो हमें एक 28 IP मिल गई, देख सकता है। तो एक 28 यहाँ पे लाइन मार देते हैं और जब तक के सर्वर 2 स्टार्ट हो जाएगा तो इसमें आप एस्केप प्रेस करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे LinuxKS = NFS। सिंटेक्स को बड़ा गौर से देखना होता है। //RHEL7/KS.CFG Kickstart ठीक है, देखते हैं इसको। सर्वर हमारा इंस्टॉलेशन की तरफ चल रहा है। सर्वर 3 जो है वो अभी क्लाइंट जो है वो सर्वर CentOS सर्वर से रिक्वेस्ट ले रहा है। 28 इस 3 को मिली है और 27 जो है सर्वर 1 को मिली है और सर्वर 3 जो है, सर्वर 2 जो है वो अपने जी इसको भी मिल गया। एक दो अगर ऐसे ना हो तो बस आप एक दफ़े सर्विस NFS को रिस्टार्ट करा लें और ये सर्वर 2 भी अपनी जगह चलने लग गया। और सर्वर 3 में देखिए हम कुछ नहीं करेंगे और ये खुद ब खुद इंस्टॉलेशन पे निकल गया आगे, हैंड्स फ्री इंस्टॉलेशन, और ये भी हैंड्स फ्री इंस्टॉलेशन की तरफ जा रहा है। और इसकी IP अगर हम देखेंगे तो इसको भी एक IP डेडिकेट हो गई है 27 28। ठीक है जनाब, तो ये हमारी किकस्टार्ट इंस्टॉलेशन और आगे जाके बिल्कुल सब कुछ हो जाएगा। जब तक हम एक काम करते हैं, वीडियो को पॉज कर देते हैं। जब इंस्टॉलेशन ख़त्म हो जाएगी तो फिर हम जैसे कि इंस्टॉलेशन सर्वर 2 की भी स्टार्ट हो चुकी है, सर्वर 3 भी अपनी जगह चल रहा है, सर्वर 1 काफ़ी आगे जा चुका है
पॉज कर दें वीडियो। तो ये था हमारा आखिरी पार्ट, और अब ये इंस्टॉलेशन अपनी जगह पहुंच जाएगी। उसके बाद नॉर्मल इस मशीन की तरह फिर आप का ये सारी की सारी सेटिंग CentOS 7 में थी, वो ऑटोमेटिकली सर्वर 2 जो हमारे इस डायग्राम में है इसके तहत हो जाएगी। फिर आप ये हमारा किक स्टार्ट का फीचर यहाँ पे ख़त्म हुआ, और नेक्स्ट वीडियोस मैं फ़ौरन अभी अपलोड करूँगा। और जितनी मेरी वीडियोस हैं वो ज़्यादातर उन काम पे होती हैं जो कि ज़रा मुश्किल से होते हैं, और इतनी क्लियर वीडियो अवेलेबल नहीं होती। मैंने कोशिश की अपनी अच्छी तरीके की, और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर अच्छी लगे, और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि अपडेट्स आपको मिल सकें। थैंक यू, गुड बाय।